अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ बिलाल अहमद फ्रॉम ड्रग इन्फो। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक मिल सके। तो जनाब, आज हम बात करेंगे हिकअप्स मतलब हिचकियाँ, कि हिचकियाँ क्या होती हैं, हिचकियाँ कैसे होती हैं और इससे हम किस तरह से बच सकते हैं और इसका इलाज क्या है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि हिचकियाँ जो है ये बहुत ही कॉमन है, किसी के साथ भी हो जाती हैं और जो है इसका कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है अभी तक कि हिचकियाँ होती क्यों हैं एक्चुअली। तो आज हम बात करेंगे कि इसकी वजह क्या है और ये होती क्यों हैं। तो जनाब, अब हम बात करेंगे कि हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं। एक्चुअली हिचकियाँ जो है ये आपके कंट्रोल में नहीं हैं, ये खुद आ जाती हैं और रिस्पॉन्सिबल होती हैं हमारे लंग्स पर। हमारे लंग्स के नीचे एक डायाफ्राम होता है। डायाफ्राम क्या चीज़ होती है, ये हमारे मतलब चेस्ट को और हमारा जो एब्डोमेन होता है उसको सेपरेट करने के लिए एक मेम्ब्रेन होती है, उसे हम डायाफ्राम कहते हैं। तो जो है ये डायाफ्राम यानी लंग्स का ही पार्ट होता है। तो उसकी डिसऑर्डर्स की वजह से जो है ये हमें हिचकियाँ आती हैं। तो इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। तो कुछ वजूहात ये हैं कि या तो हम कुछ जो है वो जल्दी जल्दी में खाते हैं, मतलब फुल टाइम जो है खींच रहे होते हैं और जो है हमें हिचकियों का प्रॉब्लम हो जाता है। और इसकी दूसरी वजह ये है कि हम खाने के साथ साथ जो है वो ऑक्सीजन भी अपने माउथ के थ्रू ले रहे होते हैं, उस वजह से भी जो है हमें हिचकियों का सामना करना पड़ता है। और इसकी तीसरी वजह ये है कि हमारी बॉडी में कैल्शियम, मैग्नीशियम और जो दूसरे आयंस वगैरह हैं उनकी डिसबैलेंस की वजह से भी जो है हमें हिचकियों का प्रॉब्लम होता है। और इसकी चौथी वजह है कि जो हमारा स्टमक में जो हमारा फ्लूइड होता है वो रिफ्लक्स कर रहा होता है हमारे माउथ की तरफ, और उस वजह से भी जो है हमें हिचकियों का प्रॉब्लम होता है। अब हम बात करेंगे कि हम इससे किस तरह से बच सकते हैं कि हमें हिचकियाँ हमारी रुक जाएं। तो इससे बेहतरीन तरीका है, अगर आपको हिचकियाँ आ रही हैं तो आपने जो है चीनी खा लेनी चाहिए। मतलब अगर आप चीनी 1 चम्मच भर के चीनी खा लें तो उससे भी आपकी हिचकियाँ रुक सकती हैं। आप जो है लीमू जो है वो चाट लें, उससे भी आपकी हिचकियाँ रुक सकती हैं। और जो है आपने एक शॉपर लेना है या कोई कागज़ का बैग लेना है और उससे जो है आपने उसके अंदर जो है सांस लेना है और वापस लेना है। तो जो है ये अमल कर कर भी जो है आपकी हिचकियाँ रुक सकती हैं। मतलब आपने उसी के अंदर जो है इनहेल करना है और एक्सहेल करना है, तो उससे भी आपकी हिचकियाँ रुक जाएंगी। और जो है इसकी एक एक्सरसाइज भी है। आपने क्या करना है, ज़मीन पर बैठ जाएं और अपने घुटनों को जो है अपने सीने से जो है दबा दें। कुछ मिनट्स इस तरह से कर लें तो इससे भी आपकी हिचकियाँ रुक जाएंगी। अब हम बात करेंगे कि इसका इलाज क्या है। तो जनाब, अभी तक इसका कोई स्पेसिफिक इलाज जो है वो नहीं आया कि जो है आपने कोई मेडिसिन ले ली और आपकी हिचकियाँ ख़त्म हो जाएं। इस तरह का अभी तक कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ। लेकिन फिर भी जो है आप कुछ इस तरह की मेडिसिन ले सकते हैं जिससे आपकी हिचकियाँ रुक जाएं। तो जो है सबसे पहले ये गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी हो सकता है, आप गेविस्कोन सिरप ले सकते हैं। आपने गेविस्कोन सिरप लेना है। आप जो है बैकलिन टैबलेट ले सकते हैं। बैकलिन टैबलेट क्या करेगा, ये जो आपके लंग्स के जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, बैकलिन टैबलेट जो है उनको रिलैक्स करेगा, उससे भी आपकी हिचकियाँ रुक सकती हैं। और तीसरा ये होता है कि ये आपकी साई की प्रॉब्लम भी हो सकती है। जैसे कि आपको 1 दफ़ा या 2 दफ़ा हिचकी आ गई तो अभी आपने अपने माइंड में सेट कर लिया कि अब मुझे तीसरी दफ़ा भी हिचकी आएगी, चौथी दफ़ा भी हिचकी आएगी, तो डेफिनेटली आपको फिर हिचकी आएगी। अगर आप ये चीज़ अपने माइंड से निकाल दें तो फिर आपको हिचकी नहीं आएगी। तो इसके लिए जो है साइकोटिक ड्रग्स भी होती हैं, मतलब कि आपने जो है एक टैबलेट आती है लार्जेक्टिल टैबलेट, 50 mg में भी आती है, 100 mg में भी आती हैं। और जो है आपने 50 mg में जो है लार्जेक्टिल टैबलेट लेनी है। लार्जेक्टिल टैबलेट आपको इतनी ईजिली मेडिकल स्टोर से नहीं मिलेगी। इसके लिए आपको जो है बड़े स्टोर जाना पड़ेगा, वहाँ से जो है आपको लार्जेक्टिल टैबलेट मिल सकती है। तो वो टैबलेट भी आप ले सकते हैं, क्योंकि आप जब वो टैबलेट लेंगे तो फिर आप जो है सो जाएंगे। जब आप सो जाएंगे तो फिर जब आप उठेंगे तो आपके माइंड में नहीं होगा कि मेरे साथ जो है हिचकियों का प्रॉब्लम रहा था। तो जो है एक तरीका ये भी है हिचकियाँ रोकने का। तो आप जो है गेविस्कोन सिरप ले सकते हैं। आपने बैकलिन टैबलेट लेनी है। अगर आपकी हिचकियाँ कुछ ज़्यादा सीवियर हैं, सारा दिन चल रही हैं, तो आप फिर लार्जेक्टिल टैबलेट भी ले सकते हैं।
तो आपने जो है ये रोज़ाना इस्तेमाल नहीं करनी, आपने सिर्फ़ उसी दिन इस्तेमाल करनी है जिस दिन आपके साथ ये वाला मसला हो रहा हो। तो बराए करम अगर आपके साथ ये वाला प्रॉब्लम है हिचकियों का, तो आप कोशिश करें कि अपने जो है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को जो है साथ सॉर्ट आउट करें। मतलब गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है तो आप उसका मसला हल करवाएं, और खाना जो है आराम आराम से खाएं, चबा चबा कर खाएं। और जो है अगर आपके साथ फिर भी हिचकियों का प्रॉब्लम होता है तो आप फिर एक्सरसाइज करें, जो मैंने आपको बताई कि ज़मीन पे बैठकर घुटनों से जो है अपने सीने को दबाना है, और जो है इससे जो है आपका हिचकियों का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। और चौथा ये कि आपने जो है कागज़ के बैग में या प्लास्टिक के जो शॉपिंग बैग होता है उससे जो है सांस लेना है, उसी के अंदर लेना है और उसी के अंदर एक्सहेल करना है 1 मिनट के लिए, तो उससे भी आपकी हिचकियाँ रुक जाएंगी। और एक तरीका और भी है, आपने जो है लंबा सा सांस लेना है, इस तरह का सांस लेना है आपने, और उसको जो है जितना हो सके आपने रोकना है, इससे भी आपकी हिचकियाँ रुक जाएंगी। तो आप ये वाली रेमेडीज़ का जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इससे भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा तो फिर आप मेडिसिन की तरफ जा सकते हैं, इंशाल्लाह ताला उससे डेफिनेटली आपको फ़र्क पड़ जाएगा। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।